नमस्ते। मुझे पता है कि आप सभी हेली गुब्बी ज्वालामुखी के बारे में उत्सुक हैं। हाँ, 23 नवंबर 2025 को इथियोपिया में एक बहुत बड़ा विस्फोट हुआ था। ये पिछले 12,000 सालों में पहली बार हुआ है, इसलिए ये बहुत महत्वपूर्ण है। राख और सल्फर डाइऑक्साइड का गुबार लगभग 14-15 किलोमीटर ऊपर तक गया। और आपको पता है, हवाओं के साथ ये राख और गैस भारत तक भी पहुंच गई थी। दिल्ली और उत्तर भारत में कुछ दिनों तक आसमान में धुंध छाई रही। ये प्रकृति की शक्ति का एक बड़ा उदाहरण है।